नमस्कार दोस्तों। आज हम कुछ ऐसी दवा के बारे में जानेंगे जो डॉक्टर सर्दी, गले में खराश, बुखार, एलर्जी और पेट की समस्या के अनुसार मरीजों को दे सकते हैं। ध्यान रखें कि इन दवाओं का उपयोग केवल डॉक्टर की सलाह से ही करना चाहिए। ज़िथ्रॉक्स 250। ज़िथ्रॉक्स 250 में अज़िथ्रोमाइसिन नामक एंटीबायोटिक होता है। डॉक्टर इसे गले में बैक्टीरियल इन्फेक्शन, टॉन्सिल की समस्या, कान के संक्रमण और कुछ श्वसन संक्रमणों में दे सकते हैं। महत्वपूर्ण बात यह है कि एंटीबायोटिक दवा डॉक्टर द्वारा बताए गए पूरे कोर्स तक लेनी चाहिए। निम्डेक्स पी का उपयोग बुखार, शरीर दर्द, सिर दर्द और गले में दर्द को कम करने के लिए किया जा सकता है। यह दर्द और सूजन में राहत देने वाली दवा है। इसका उपयोग डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही करना चाहिए। मोनेट एलसी एलर्जी से संबंधित लक्षणों में दी जाती है, जैसे छींक आना, नाक बहना, आँखों में पानी आना, एलर्जिक सर्दी। यह एलर्जी के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकती है। न्यूपेंटा डीएसआर पेट में एसिडिटी, गैस, सीने में जलन और खट्टी डकार जैसी समस्याओं में दी जाती है। कुछ मरीजों को दवाओं के साथ पेट की सुरक्षा के लिए भी डॉक्टर यह दवा लिख सकते हैं। जरूरी सावधानी: इन सभी दवाओं का सेवन केवल डॉक्टर की सलाह पर ही करें। बिना जांच और सलाह के कोई भी दवा शुरू न करें। गर्भवती महिला, बच्चों और बुजुर्गों को विशेष रूप में डॉक्टर की सलाह लेना आवश्यक है। यदि दवा लेने के बाद कोई असामान्य समस्या दिखाई दे तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही दवाओं को स्वास्थ्य से जुड़ी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।